राहुल को महीने भर से खांसी खत्म नहीं हो रही थी। बुखार, रात में पसीना और वजन भी कम हो रहा था। लोगों ने कहा कि यह एक सिंपल खांसी है, पर नहीं, यह टीबी था। टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस, ये एक फैलने वाली बीमारी है जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नाम के बैक्टीरिया की वजह से होता है। यह बीमारी ज्यादातर फेफड़े को नुकसान पहुंचाता है और खांसी की मदद से एक दूसरे में फैलता है। टीबी के लक्षण क्या हो सकते हैं? 2-3 हफ्तों से लगातार खांसी आना, बुखार आना, रात को पसीना आना, वजन कम हो जाना और कभी-कभी तो खून की खांसी भी। टीबी का इलाज फ्री है सरकारी अस्पतालों में। अगर ये सभी लक्षण दिखते हैं आपको तो जल्दी से जल्दी टेस्ट कराओ। और एक बात याद रखो, टीबी की दवाई को हमेशा पूरे कोर्स तक खानी चाहिए, नहीं तो टीबी फिर से हो सकता है।